ये रास्ता है दोस्तों बहुत पुराना। बचपन से हम लोग इसी रास्ते पर दौड़ते थे और इस महुए की पेड़ की जड़ पे आके खेलते थे। इसमें कोइया गिरती थी और कोइया बिनते थे हम लोग। और इधर आम का पेड़ था, इसमें आम बिनते थे हम लोग। हमारे ही परिवार का आम है, मिठौआ इसका नाम है। पहले भी आप लोगों को एक वीडियो बना चुका हूँ इसके ऊपर। और ये खटखटाही है, उसके बगल में एक चिपटाही है। ऐसे ऐसे पेड़ के नाम होते थे। और ये रास्ता देखिए, सदियाँ गुजर गई हैं इस रास्ते पे चलते हुए, कितनी पीढ़ियाँ ये चली गई।